लेकिन चाय नहीं आती, कभी कभी आती है कभी नहीं आती। यहाँ पे बर्तन भी नहीं है और नीचे बिछाने वाली चटाई भी नहीं है। ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं फ़हीम सिद्दीकी। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो व्यूअर्स, ये सैलाब ज़दगान का जो कैंप लगा है उस सीरीज़ की ये दूसरी वीडियो लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। उनके कपड़े वगैरह, रलियाँ वगैरह टंगी हुई हैं। स्कूल का फर्नीचर है ये सारा, इस पर ये सब कुछ रखा हुआ है। ये स्कूल का कॉरिडोर है और ये ग्रिल पे इनके कपड़े वगैरह लटके हुए हैं, आप देख रहे हैं। आइए अंदर चलते हैं और मज़ीद किसी से बातचीत कराते हैं जो किस किस्म की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है और करना पड़ा उन्हें। जी बेटा, जी यहाँ पे यूनिसेफ की ख़वातीन आई हुई हैं जो कि बच्चों को देख रही हैं। तो वो सब मनाज़िर हम आपको दिखा रहे हैं। ये कपड़ा जी भाई, तो आप किस इलाके से आए हैं? आप? हम खैरपुर ज़िले से आए हैं। खैरपुर ज़िले से आए हैं। क्या नाम है आपका? हमारा खादिम हुसैन। अच्छा, क्या मसाइल हैं आपको? ये हमारा ये तो हमारा घर चाहिए, हमें छत चाहिए, हमें कुछ भी नहीं मिला। तो वहाँ आपको क्या नुकसान हुए वहाँ पे? हमारा सारा बहुत सारे ये रह गए, ये कमरे कम बिल्डिंग ये बंद सारी जो है खत्म हो गया। कितने कमरों का घर था आपका? हमारा 3 का था, 2 वो सब खत्म हो गया। और इसके अलावा क्या नुकसान हुआ आपको? इसके अलावा क्या क्या नुकसान हुआ आपको? नुकसान कुछ भी नहीं बचा है सर। सामान घर का? हाँ, वो सारा छतें सारी गिर गई है नीचे। सिर्फ पानी पानी है, सिर्फ 10 फुट पानी है। 10 फीट पानी है वहाँ पे? 10 फुट पानी है। 5-6 साल हो जाएंगे फिर भी नहीं वो सूखेगा, इतना पानी है। तो चले व्यूअर्स, हम आगे चलते हैं और मज़ीद लोगों से उनकी परेशानियों के बारे में जानते हैं। का इदारा है जो कमज़ोर बच्चे, महीने से 5 साल तक के कमज़ोर बच्चों को चेक करता है। अच्छा। और हम हामला औरतों और दूध पिलाने वाली माओं को भी चेक करते हैं और उन्हें ताकत की दवाइयाँ देते हैं। ओए क्या हुआ? पैन लग गया सारा चेहरे पे। सही है, अस्तीन उतारो मेरी बहन, अस्तीन उतारो। तो ये एक मेडिकल कैंप लगा हुआ है यहाँ पे यूनिसेफ की ताउन से, और यहाँ पे लोगों को दवाएं दी जा रही हैं, बच्चों को और माओं को। मज़ीद ऊपर चलते हैं, पहली मंजिल पे इस स्कूल की, और वहाँ की सूरत हाल से भी आपको आगाह करते हैं। ये देखें, सैलाब ज़दगान सब बैठे हुए हैं यहाँ पे, सब परेशान हाल। इन सब का मुकम्मल तौर पे सब कुछ तबाह हो गया। ये क्लास है 7B। तो हम चलते हैं इस क्लास 7B में, और यहाँ की सूरत हाल से भी आपको आगाह करते हैं। ये फैमिली इस कमरे में। मिल रहा है खाना पीना, तो मिल रहा है खाने पीने पानी मिल गया यहाँ, मसला तो नहीं है? नहीं ना पानी भी है। ये क्लासरूम, और यहाँ पे फर्नीचर स्कूल का, और ये डब्बे में सीधे आते हुए डब्बे रखे, केन रखे हैं ये नहाने के लिए, और ये पानी। क्या शिकायतें हैं आपको, क्या मसाइल हो रहे हैं? जी, यहाँ पे बर्तन भी नहीं है और नीचे बिछाने वाली चटाई भी नहीं है। अच्छा, और जी। आपको कितने दिन हो गए यहाँ आए हुए? यहाँ
कम से कम 8-9 दिन। 8-9 दिन हो गए। खाना वगैरह मिल रहा है आपको? जी जी सही है, बिल्कुल बिल्कुल। और क्या मसाइल हैं इसके अलावा? लेकिन चाय नहीं आती, कभी कभी आती है कभी नहीं आती। चाय नहीं आती? जी जी। चाय तो बहुत महंगी हो गई है, अब क्या करें? हम लोगों ने भी पीनी छोड़ दी है चाय। तो आप पियोगे चाय? हैं? अच्छा, तो आप किस इलाके से आए हैं आप? चकमाबाद। जैकबाबाद से आए हैं। तो आपके इलाके में, गांव में सब कुछ बचा नहीं बचा? कुछ भी नहीं बचा, सब खत्म हो गया? सब खत्म हो गया। कपड़े भी हम लेके आए हैं, भी यहीं पे भी है। अच्छा, कपड़े क्या लेकर आ सके आप? कुछ भी नहीं है। ये बस ये चीज़ें आई हैं? यही चीज़ें, कुछ नहीं है। ले भाई सुपरमैन। अल्लाह ताला खुश रखे यार बच्चों को, सबको खुश रखे, आप लोगों को भी अल्लाह पाक आसानी फरमाए, इसमें मुसीबत है। और ये छोटे छोटे बच्चे आपके सामने और इंतहाई परेशानी का शिकार। तो ये थी एक और यहाँ पे क्लासरूम की सूरत हाल। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मुझे इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम, फ़ी अमानिल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद। ताज़ा तरीन वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन और ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आपको मिले हर अपडेट सबसे पहले।